अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है अहमद और आप देख रहे हैं पाकिस्तान एयरसॉफ्ट। तो आज मैं एक नए वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ अपने इस चैनल पे। आज ये मेरा पहला वीडियो है इस चैनल पे। तो इस वीडियो में मैं इस चैनल में मैं बेसिकली ये करूँगा कि मैं अपनी एयरसॉफ्ट गन्स के साथ कुछ टेस्ट किया करूँगा। फॉर एग्ज़ाम्पल आज के टेस्ट में ये आप जिस तरह देख सकते हैं कि ये मेरी गन्स हैं सारी डिस्प्ले पे, ठीक है। इसमें हैंड गन्स भी हैं, असॉल्ट राइफल्स भी हैं और कुछ सब मशीन पिस्टल्स भी हैं। कुछ बहुत अच्छी हैं, कुछ थोड़ी दरमियानी हैं और कुछ बिल्कुल बेकार भी हैं, लेकिन मैं आपको फिर भी दिखाऊंगा। तो जिस तरह आप ये सामने देख सकते हैं कि ये एक फोम का पीस है, ठीक है। ये काफ़ी थिक है, देखें काफ़ी थिक है ये। तो आज हम करेंगे ये कि आज हम इसको शूट करेंगे और मैं ये देखना चाह रहा हूँ कि क्या इसके अंदर से जो बुलेट्स हैं वो गुजर सकती हैं या नहीं। बुलेट से मेरा मुराद है कि बीबीज जो हैं वो इसके अंदर से गुजर सकती हैं या नहीं। तो मैं बारी बारी एक एक गन को इसके ऊपर शूट करूँगा। एक वक्त में एक ही बुलेट में फ़ायर करूँगा। सबसे छोटी पिस्टल से मैं स्टार्ट करूँगा और ग्रेजुअली मैं बढ़ता हुआ राइफ़ल की तरफ जाऊँगा। स्नाइपर राइफ़ल इसमें इंक्लूडेड नहीं है क्योंकि फ़िलहाल मेरे पास कोई स्नाइपर राइफ़ल नहीं है। हो सकता है अगले किसी वर्जन में स्नाइपर राइफ़ल भी इंक्लूड हो जाए। फ़िलहाल असॉल्ट राइफ़ल तक ही ये वीडियो महदूद है। तो मैं आप लोगों को ज़्यादा वक्त टाइम ज़ाया नहीं करता और इस वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ। राइट जी, तो सबसे पहली जो पिस्टल है ये एक स्मिथ एंड वेसन बॉडीगार्ड है। एक छोटा सा पिस्टल है 380 का, जिसके अंदर मैं ऑरेंज बीबी इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे तो मेरा नहीं ख्याल कि ये अंदर से गुजर सकती है, लेकिन हम फिर भी इसको ट्राई करेंगे। तो 3, 2, 1 फायर हो। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि मामूली सा भी डेंट नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो 380 ने बिल्कुल कोई डेंट नहीं पहुंचा है, ठीक है, ठीक है। तो स्मिथ एंड वेसन बॉडीगार्ड ने तो कुछ नहीं किया। ये स्मिथ एंड वेसन बॉडीगार्ड 2, ठीक है। ये भी बिल्कुल वैसी ही पिस्टल है, बस ये कि थोड़ी सी विड्थ में मोटी है और इसका ट्रिगर थोड़ा सा हल्का है, माने में लोड करना इसको ज़्यादा आसान है। हल्का इसकी स्लाइड जो है वो इसको पुल करना ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो इसको भी हम शूट करेंगे। वैसे तो ये भी ज़्यादा नुकसान नहीं पहुँचाएगी, लेकिन शायद एक छोटा डेंट। अच्छा नाजरीन, ये आप देखें तो ये एक छोटा सा यहाँ पे डेंट है, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगली जो मेरी है ये एक 9 मिलीमीटर है। ये एक ग्लॉक 17 है। तो हम अब इसको भी शूट करेंगे, देखते हैं ये क्या करती है। थोड़ा सा बड़ा निशान, ये देखें, ये एक थोड़ा सा बड़ा निशान है। ये 380 का निशान है, ये 9 मिलीमीटर का है। बस अभी भी अंदर से नहीं गुजरी, ठीक है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। ये है मेरी ब्रेटा M9A3। इसकी यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक सेफ्टी भी लगी हुई है। ये सेफ्टी है, इसकी सेफ्टी ऑन थी तो ट्रिगर नहीं दब रहा। ये मेरी एक ही पिस्टल है जिसके अंदर सेफ्टी है और किसी पिस्टल में सेफ्टी नहीं है। खैर आज हम इसको भी फायर करेंगे। सॉरी, राइट। तो ये हमने लोड किया। अच्छा जी,
इसने भी ज़्यादा डेंट नहीं पहुंचाया, बस एक छोटा सा माइनर सा डेंट। ये ब्रेटा का डेंट, ग्लॉक, और ये स्मिथ एंड वेसन्स बॉडीगार्ड 2। चलिए और आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अभी तक तो कोई गन नुकसान नहीं पहुंचा सकी, खाली माइनर से डेंट थे। राइट है। तो ये है मेरी डेजर्ट ईगल 45 AE ब्लैक और ब्राउन कलर में। ये एक अच्छी पिस्टल है, एक आधा दफा मैंने इसके बाद फायर किया हुआ है, देखते हैं क्या करती है। अच्छा नाज़रीन, एक और बड़ा सारा डेंट, लेकिन वाह काफ़ी थोड़ा सा गहरा डेंट है, लेकिन शायद ये जो फोम है ये इतना मोटा है कि इसके अंदर से बुलेट नहीं गुजर पा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये है मेरी CP9 SFX। ये एक 45 ACP की पिस्टल है, ठीक है। ये एक स्पोर्ट्स पिस्टल है, रियल लाइफ में स्पोर्ट्स पिस्टल के तौर पे इस्तेमाल होती है लॉन्ग रेंज शूटिंग पे। ये एक इसका एयरसॉफ्ट वर्जन मुझे मिल गया। खैर इसको हम शूट करेंगे। राइट है, थोड़ा सा फासला मैं ले लेता हूँ क्योंकि इसकी पावर थोड़ी सी ज़्यादा है, मे भी ये अंदर से गुजर जाए। अच्छा ये स्ट्रेट अंदर से गुजर गया है। Here you go, here's the dent, ये सुराख, और माय गॉड अंदर ही फंस गया है। ये देखें यहाँ से बाहर नहीं निकला, अंदर ही फंसा हुआ है। ये अगर मैं इसको मैंने थोड़ा सा उखाड़ा है, ये देखें ये अंदर बुलेट फंसी हुई है। तो इस फोम ने CP9 SFX को भी स्टॉप कर लिया है, जो कि मेरी बेस्ट पिस्तौल थी। तो इसका मतलब है कि और आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक है। शॉटगन, एक ही शॉटगन है मेरे पास, ये क्लिंगटन 890 है। इसके बारे में ज़्यादा तो नहीं कुछ कहूँगा, बस ये कि एक शॉर्ट रेंज शॉर्ट बैरल शॉटगन है, इसकी रेंज भी इतनी ज़्यादा नहीं है, तो मैं इससे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। मेरे ख्याल से एक छोटा सा डेंट डाल देगी बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन फिर भी हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। इसके अंदर पहले से ही एक बुलेट थी मेरे सरप्राइज से, जो कि इसको जाके लगी और डेंट पड़ा है, लेकिन नाज़रीन आपको दिखाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि ये डेंट नहायत ही छोटा है। तो मैं आप लोगों का वक्त ज़ाया नहीं करना चाह रहा, तो हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, ये एक AK-47 पिस्टल है, इसको कहते हैं माइक्रो ड्रैको AK-47। रियल लाइफ में कंसील कैरी के तौर पे इस्तेमाल होती है, एयरसॉफ्ट में भी इस्तेमाल कुछ बच्चे इसको करते हैं इस्तेमाल। मैंने ख़रीद रखी है, लेकिन मैं इससे बिल्कुल मतलब ये एक अच्छी पिस्टल नहीं है, मतलब एक अच्छी गन नहीं है बिल्कुल भी, बहुत शॉर्ट रेंज है और इसकी पावर भी इतनी ज़्यादा नहीं है। तो फिर भी हम इसको यूज़ कर लेते हैं, इसको टेस्ट कर लेते हैं। कोई फ़ायदा नहीं, बिल्कुल भी निशान नहीं पड़ा, ना होने के बराबर फर्क पड़ा। खैर आगे बढ़ते हैं। ये एक MP5 है, ये पाकिस्तान में जो नेवी के जवान हैं वो इसको इस्तेमाल करते हैं। मैंने इसको इसीलिए रखा हुआ था, मैं पहले इसको बहुत चलाता था, लेकिन अब मेरे पास काफ़ी अच्छी गन है तो मैं इसको ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करता, रखी हुई थी मैंने बस।
अच्छा, इसके ऊपर ये लेज़र लाइट थी, अगर आपको मैं दिखा सकूं, फोकस नहीं हो पा रहा शायद लाइट की वजह से, लेकिन ये इसको मैंने तोड़ दिया और यहाँ पे मैंने इसको स्कोप के तौर पे इस्तेमाल कर लिया। रियल स्कोप नहीं है ये, लेकिन समझ लेते हैं रियल स्कोप है। हाँ, बुलेट ही गलत निकली। खैर, कोई बैंड नहीं पड़ा अभी भी, माइन्यूट सा स्क्रैच है। चले मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये एक माइन्यूट सा स्क्रैच है इधर, बहुत छोटा सा। लेकिन अब जो मैं गन बनाऊंगा वो शायद थोड़ी सी कंपेटिटिव है। ये एक टेक 9 है, ये एक सब मशीन पिस्टल है, काफ़ी अच्छी रिलायबल है। इसको मैंने काफ़ी दफ़ा इस्तेमाल किया है और अच्छी पिस्टल है, रेंज भी इसकी अच्छी है, एक्यूरेसी भी अच्छी है। चेक कर देते हैं। ओके, तो टेक 9 भी स्ट्रेट अंदर गई इस सुराख से और बाहर नहीं निकली। नथिंग ओवर हियर। ये CP9 का मैंने सुराख किया हुआ है, यहाँ पे लगी है। एक मिनट, ये यहाँ पे देखिए, यहाँ से थोड़ा सा मोटा हुआ है लेकिन बाहर नहीं निकली। इसको मैं बाहर बाद में आपको दिखाऊंगा। अभी हम आगे चलते हैं। राइट, तो अंदर चलिए, लेकिन अभी तक कोई गन थ्रू नहीं जा सकी। मे बी ये गन जा सके। ये एक मैक 10 है, सब मशीन पिस्टल, इसकी भी सेफ्टी मौजूद है। यहाँ पे ये अगर मैं फोकस कर पाऊँ तो ये ट्रिगर के बिल्कुल साथ ही है। ये मैंने इसको फायर पे कर दिया। डालूंगा। राइट, तो मैं इसको शूट करने लगा, 1 2 3 और ये मेरा टारगेट गिर गया, लेकिन कोई निशान नहीं बुलेट का कि बाहर निकला हो। प्लेन बैक है इसकी पीछे से। ये CP9 का मैंने सुराख खुद से बनाया था। यहाँ पे टेक 9 लगी जाके, यहाँ पे मैक 10 लगा, लेकिन यहाँ से एंट्रेंस है और यहाँ से टेक 9 के आपको थोड़ा सा बुलेट का निशान भी नज़र आ रहा है, ऑरेंज रंग का। ये देखें, यहाँ पे कोई निशान भी नहीं है। तो अभी हम इसकी बुलेट्स जो हैं वो बाद में निकालेंगे। अब हम असॉल्ट राइफल्स की जाने बढ़ते हैं। तो असॉल्ट राइफल्स मेरे पास बेसिकली दो हैं। एक मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये एक स्कार है, मेरे ख्याल से एक स्कार है, ठीक है। बस इसकी एक प्रॉब्लम है कि ये इसका आगे से ये जो इसकी साइड्स हैं वो टूट गई हैं और इसका जो मैगज़ीन है वो भी ख़राब हो गया था। तो मैंने किसी और राइफल का मैगज़ीन इसके अंदर फिट कर लिया है। तो इसकी पावर अब उतनी तो नहीं रही, लेकिन ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं। कोई डेंट नहीं, बल्कि काफ़ी हद तक एक डेंट है। ये देखें, फोकस कर देते हैं, ये देखें ये डेंट, लेकिन अंदर नहीं जा सकी। चलिए नाज़रीन, अब हम अपने फाइनल वेपन की जाने बढ़ते हैं। फाइनल वेपन है वो मेरा फेवरेट वेपन है पर्सनली, रियल लाइफ में भी ये मेरा बेस्ट वेपन है, इसको समझता हूँ। AK-47, ये देखें, आपको इसके ऊपर लिखा हुआ भी नज़र आएगा। ये देखें, इसके ऊपर लिखा हुआ है AK-47। ये देखें, सॉरी ये थोड़ा सा उल्टा दिखा दी मैंने, ठीक है। तो ये AK-47 है, इसका मैगज़ीन भी काफ़ी अच्छा है। एक इसकी अच्छी बात जो मुझे लगी है कि इसके रिमूवेबल बट स्टॉक हैं। ये आप यहाँ पे बटन देख सकते हैं, ठीक है। इस बटन को दबाएं और इसको ऊपर को खींचें तो ये बट स्टॉक रिलीज़ हो गया, और इसी तरह इसको वापस लगा दें तो ये बट स्टॉक वापस लग जाएगा।
तो हम अब इसको शूट करेंगे और होपफुली ये इसके अंदर से गुजर जाएगा, अगर नहीं तो फिर बेटर लक नेक्स्ट टाइम। खैर ये 1 2 3 शॉट जो है वो मेरा थोड़ा सा गलत हो गया, बिल्कुल किनारे पे जाकर लगा है। और ये देखें, अगर मैं आपको दिखा सकूं तो ये बुलेट अंदर फंस गई है, ये यहाँ पे। इसको मैं निकालूंगा और मेरे ख्याल से हम दोबारा शॉट लेते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल भी शॉट अच्छा नहीं था। चलो दोबारा से लेते हैं। मैं थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं ज़रा मैगजीन निकाल के तो मैं बुलेट फिट करूँगा। ये तो हम रेडी हैं, तो मैंने मैगजीन अंदर डाला, मैं गन को लोड किया। होपफुली अब मैं इसको मिडल में हिट करूँगा। और अनफॉर्चुनेटली ये भी गुजर नहीं सका बीच में से। बुलेट, आई थिंक बुलेट अंदर है, ये होल है, लेकिन कोई भी बुलेट इसके अंदर से गुजर नहीं सकी। तो चलिए नाज़रीन, अब मैं आपको इसके अंदर जो बुलेट्स हैं वो निकाल के दिखा देता हूँ। इसके लिए मैं इस्तेमाल करूँगा ये मेरा छोटा सा फिटिंग पॉकेट नाइफ है, ये देख सकते हैं आप, ये इस तरह बंद हो जाता है। अल्टीमेटली इस बटन से खुलता था लेकिन वो ख़राब हो गया है, तो अब ये हाथों से ही खुलता है। खैर अब मैं इसके अंदर से घुसाऊंगा और एक मिनट, ये अगर आप देख सकें तो जाके गिरी है। सत्यानाश हो गया स्पून का, लेकिन इसके अंदर राइट, ये मुझे दूसरी बुलेट भी मिल गई है। ये देखेंगे यहाँ पे फंस गई थी, ये मैंने इसको निकाल लिया। तो नाजरीन, ये एक लंबा चौड़ा काम है, क्योंकि ये बुलेट्स काफ़ी अंदर जाकर फंस गई हैं। अभी तक मुझे तो खाली 3 ही मिली हैं, शायद एक आध और अंदर फंसी हुई है, तो ये काम मैं बाद में करूँगा। तो नाज़रीन, इसके साथ ही मैं वीडियो को एंड करूँगा और कंक्लूजन में बस मैं यही कहूँगा कि फोम जो है वो मेरी गन से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मे बी इसमें थोड़ा सा रोल जो है वो शायद छरों का भी होता है, क्योंकि ऐसा मैंने सुना है कि जो छरे होते हैं उनकी भी ख़ास किस्में होती हैं। कुछ येलो होते हैं, कुछ ऑरेंज होते हैं। जो ऑरेंज वाले होते हैं वो सबसे पुअर होते हैं, येलो सबसे आला होते हैं, उसके बाद वाइट भी होते हैं, ग्रीन भी होते हैं, रेड भी होते हैं। तो मेरी कोशिश ये है कि मैं इन सारे बुलेट्स को टेस्ट करूं और फिर मैं आपको बताऊं कि कौन सा सबसे अच्छा है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह वीडियोस बनाऊं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे अपनी राय का इजहार इस कमेंट्स में ज़रूर कीजिए, ताकि मैं इसी तरह की वीडियोस बनाऊं और मुझे इंकरेजमेंट मिले कि मैं इसी तरह की नई नई वीडियोस बनाऊं, इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स करूं। अगर आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं या अपनी कोई सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं और मैं उन चीज़ों को ज़रूर ट्राई करूँगा। तो नाज़रीन, फ़िलहाल के लिए इतना ही। मुझे अहमद को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।